हेलो मेरे ऐसी टेक्नीशियन भाइयों, कैसे हो। तो देखिए मेरे दोस्तों, ये देखिए हम चिमनी की सर्विस कर रहे हैं। तो हमने ये बेकिंग सोडा लेकर के और इसकी पानी में बेकिंग सोडा मिला करके और इसकी अच्छे से सर्विसिंग कर रहे हैं। और ये देख सकते हैं आप, हम इसके कवर को अच्छे से बेकिंग सोडा से सफाई करने लग रहे हैं। तो इसको अच्छे से रगड़ रगड़ के सफाई करनी पड़ती है। तो ये चिकनाहट जो रहती है चिमनी में, वो सभी इससे उतर जाती है अच्छी तरीके से, और ये बिल्कुल ही क्लीन हो जाता है। तो हम पहले क्या करते हैं, पहले इसमें बेकिंग सोडा को पानी में अपने अनुसार पानी को ले लेते हैं और आधा किलो बेकिंग सोडा उसमें डाल देते हैं। तो उसमें डाल करके इनको सभी को सफाई करते हैं। देखिए हमने इसको भी, ये जो शीशा है आगे का चिमनी का, हमने उसको भी चिमका दिया है अच्छे तरीके से। और यहाँ पर इसकी जो फिटिंग है, यहाँ पर हम इसकी वायरिंग वगैरह, पेच वगैरह लगा रहे हैं और इसको सेट कर रहे हैं। इसको ऐसे ही इसी धीरे धीरे सभी पार्ट को सेट करें, इसकी लाइटिंग वगैरह। अब इसको देखिए, कवर भी हमने सेट कर दिया। देखिए पूरी चिमनी सेट कर दी है। तो दोस्तों, आप हमारे चैनल में नए हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट एंड शेयर करें। दोस्तों, मुझे पता है आप वीडियो को देख तो ज़रूर लेते हो, पर वीडियो को लाइक सब्सक्राइब नहीं करते। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करा करो यार, कितनी मेहनत लगती है इस वीडियो को बनाने में यार। तो देखिए दोस्तों, पूरी चिमनी तैयार हो गई है।